इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं एक प्रॉब्लम के बारे में जो हमें यहाँ पर Redmi के फ़ोन्स में दिख रही है। हमारे पास Redmi Note 5 Pro है, उसके अंदर हमें एक एरर दिखाई दे रहा है। जो ऊपर हम देखते हैं यहाँ पर हमें दिखाता है थीम्स इज़ रनिंग टैप फॉर इंफॉर्मेशन और स्टॉप ऐप। तो यहाँ पर जैसे हम इसको खोलते हैं तो ऐसा इंटरफेस आपके सामने आ जाता है। तो इस नोटिफिकेशंस को हम कैसे हटा सकते हैं ये मैं आपको बताने वाला हूँ। तो प्लीज़ आप इस वीडियो को पूरा देखिएगा और इस वीडियो के बाद आपको इस थीम इज़ रनिंग प्रॉब्लम नहीं आएगी। तो हटाते कैसे इसको हम ये बात कर लेते हैं। तो सबसे पहले तो यहाँ पर आप जैसे इसको आप यहाँ पर खोलते हैं और इसको टैप करते हैं। टैप करने के बाद यहाँ पर आप इसका क्लियर डेटा करते हैं तो ये यहाँ से चली जाएगी। यहाँ पर क्लियर डेटा करते हैं यहाँ से नोटिफिकेशन चली जाएगी। लेकिन क्या होगा कि आज नहीं कल या परसों ये दोबारा आपके यहाँ पर शो होने लग जाएगी बार बार। तो इसको परमानेंटली पहले ख़त्म करना देखेंगे। पहले यहाँ से इसको ख़त्म ही कर देते हैं डेटा क्लियर करके। आप देख सकते हैं यहाँ से ये चली गई है। अब लेकिन हमें इसको ख़त्म कैसे करना होगा ये मैं आपको बता देता हूँ। यहाँ पर आप अपनी स्क्रीन को होल्ड करिए। होल्ड करने के बाद यहाँ पर वॉलपेपर पर चले जाइए। वॉलपेपर पर जाने के बाद यहाँ पर नो थैंक्स वगैरह कर दिए। तो सबसे कोने पर चले जाना है आपको थीम के आइकन पर। यहाँ पर साइन अप वगैरह का ऑप्शन दिखता है तो यहाँ पर आपको थीम दिखेगी 2 थीम, तो इस पर क्लिक कर देना है। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं क्लासिक थीम है। यहाँ पर क्लासिक थीम है तो यहाँ पर इसको डिफ़ॉल्ट पर आपको लगा देना होगा। जैसे आप इसको डिफ़ॉल्ट पर लगाएंगे तो आपका ये एरर फिर कभी भी नहीं आएगा। फ़िलहाल मैं आपको डिफ़ॉल्ट पर नहीं लगा सकता हूँ क्योंकि थीम बदलते ही मेरी वीडियो यहाँ पर बंद हो जाएगी और मैं नहीं चाहता वीडियो बंद हो। अगर बंद हो जाएगी तो फिर ये वीडियो आपके पास नहीं आ पाएगी, वीडियो इनकरप्टेड हो जाएगी। तो आप जैसे ही डिफ़ॉल्ट पर लगाएंगे तो ये जो एरर्स है ये हमेशा के लिए ख़त्म हो जाएगा। तो इस तरीके से आप इस प्रॉब्लम को सोल्व कर सकते हैं। अगर वीडियो आप पर पसंद आई हो तो लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय एंड टेक